हेलो दोस्तों, मैं हो चुका हूँ तैयार और मैंने नाश्ता भी कर लिया है। तो मैंने सोचा अब गाय को चलते हैं नाश्ता करवाने। तो मैं आ चुका हूँ घेर में और मैंने गाय को करवाया नाश्ता। नाश्ता करने के बाद मैं चल देता हूँ अपनी दुकान की तरफ और मैं अपनी दुकान पर आ चुका हूँ और ये सामने मैंने गाड़ी चल रहा है और ये कूलर है और मैं हवा मस्ती से बैठकर गाने सुन रहा हूँ। फिर दोपहर मेरे घर के सामने बंदर, बहुत सारे बंदर लड़ रहे थे आपस में ही और ये देखो एक दो छोटे से बंदर क्या कर रहे हैं। तो मैंने फिर शाम को पहुंच जाता हूँ अपनी फिर से दुकान पर और मैंने पिया गन्ने का जूस बड़ा गिलास 20 रुपए का, वो भी गाने सुनते सुनते। फिर मैंने शाम को खाई मैगी। मैगी खाने के बाद इसके साथ कुछ ठंडा होना चाहिए तो मैंने स्प्राइट। फिर मैं रात एक छोटी सी वॉक पर और ये हमारे सामने हमारा फाइटर जेट खड़ा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।